So hi Srishti, how are you? I'm good, sir. And you? I am fine. Thank you for asking. Okay. So tell me something about yourself. Okay. First of all, thank you, sir, for this opportunity. My mm-hmm. name is Srishti Mongre, and mm-hmm. I'm from Anuppur, Madhya Pradesh. I have done Bachelor of Engineering from CSVT mm-hmm. Bhilai in Computer mm-hmm. Science. Apart from that, I have 2 years teaching experience, and my interest is traveling and communicating with the people. And my strength is I'm a persistence, and I always strive for better knowledge and growth. And here, what I'm looking for an opportunity where I could add value, join a strong team, and so that I could produce a positive result. And I could do multiple things at a time, and I could be better version of myself in every single day. That's all about me, sir. Thanks. Okay, cool. So Srishti, agar aapko teaching ka experience hai, so why do you want to go for a BDA role? Aap teaching mein jao, you have multiple options in teaching also. Yeah, sir, completely agree, yeah, sir. Because in my sir, after engineering, I'm looking forward to government job. Yeah, right. Okay. And so that I was preparing for PSC exams. In between, I was teaching also. I have been teaching because I feel I daily interact with the students and parents also. That makes me feel better every day. And here, what I'm looking for are the same things, not exactly, but somehow it is same things. And because here I also interact with the new people daily. And if you interact with the new people daily, obviously your personality will grow. And these all things are HR, human resource, right? Knowing about people and knowing their thinking. So I think that I think these all things are HR. So that's why I believe that I can do this job very well, and I could be very good asset to the company. So that's why I understand and I am sure you will be the good asset to the company. I am sure about that. But मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि आपका जो टीचिंग का एक्सपीरियंस जो आपने करा है ऑलरेडी पास्ट में वो तो काम नहीं आएगा फ्यूचर में आपको है ना. इफ यू वांट टू अप्लाई दोस एक्सपीरियंस एंड गो फॉर अ टीचिंग फील्ड, बीडीए क्यों करना है फिर आपको? सर बिकॉज़ आई लव टू इंटरेक्ट विद द पीपल. As I mentioned earlier, I love to interact with the people. Even I know how to convince the students, and as a teacher, I know how to do counseling, and I know how to convince the students. Lacking point of our education system, and I can speak there to parents very well. So I think that I would be really good asset to the company. I'm interested in sales profile rather than teaching. That's why I have applied. We'll have few questions scenario based. So I'll let the things know that आपका जो experience है वो कितना काम आएगा और आपकी जो communication skill है या convincing skill है कितनी अच्छी है. We'll just discuss everything. Before that, I have few questions for you. Tell me two strengths and two weaknesses of yours. Sir, my strength is I am persistence, and I always strive for better knowledge and growth. And my strength is second thing. I'm self-motivated person. Will be motivated always. And my weakness is I tend trust too easily with the people. And cool. Second is I concentrate on one thing at a time. Yeah. Cool. Who's the founder of Byju's? Sir, Ravindran Byju's, sir. Okay. And which year was founded? Year of foundation? In 2011. 2011. Okay, cool. Theek hai. So now we'll have some scenario-based questions. Okay. So try to treat me as a customer and you'll be the salesperson. Try to convince me with the situations. Okay. So my first question to you is, suppose ki aap ka ek parlor shop hai, theek hai, and you are like
पर्सन हु डज अ हेयर कट इन द पार्लर, ठीक है, एक लेडी आती है आपकी शॉप पे एंड शी हैज अ लॉन्ग स्मूथ हेयर्स, ठीक है, बट जस्ट शी वॉन्ट्स कि थोड़ा ब्रशअप कर दो मेरे हेयर्स को, थोड़ा से मतलब रफ हो गए हेयर्स, जस्ट ब्रशअप कर दो. बट आपका काम है आपको उसे कन्विंस करना है टू हैव अ बॉयकट हेयर. ओके, आप कैसे कन्विंस करोगे उस लेडी को, आपका खुद के, आपके खुद के बाल भी काफी लंबे हैं, ओके, यू ऑल्सो हैव अ लॉन्ग हेयर, बट स्टिल यू हैव टू कन्विंस हर टू कीप शॉर्ट बॉयकट हेयर्स. सो हाउ डू यू कन्विंस हर? हेलो मैम, वेलकम टू माय मेकअप रूम. ओके मैम, आपको कौन सी कटिंग कटाना है, मतलब कौन सी कटिंग? सी आई डोंट सी आई डोंट वांट एनी कटिंग्स, ठीक है, मेरा जस्ट ये कंसर्न है कि आई हैव माय, एज यू कैन सी मे सी माय हेयर्स, दे आर रफ राइट नाउ, ठीक है, थोड़ा स्मूथन कर दो उन हेयर्स को, बिकॉज़ आई हैव टू अटेंड सम पार्टीज एंड सम फंक्शंस, सो डू दैट फॉर मी, दैट्स ऑल. या मैम, वो तो मैं अच्छे से कर दूंगी, बट ये है ना, बट मैम आजकल ये जो शॉर्ट कट है ना, आजकल जो बॉयज कटिंग, वो काफी मतलब काफी चल रहा है आजकल, ट्रेंड पे है, तो मुझे लगता है कि आपको ये कटिंग कटाना चाहिए, बहुत अच्छा लगता है आपके शायद फेस पे, बहुत सूट करेगा ये कट. तो मैम आप ट्रेंड फॉलो नहीं करते हो क्या? आपने तो बॉयकट रखा हुआ नहीं है, आप ट्रेंड फॉलो नहीं करते हो क्या? वो मेरे, हाँ, वो मेरे फेस पे वो सूट नहीं करता है, मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है, उनको लॉन्ग पसंद है हेयर, तो मैं बाकी आजकल ट्रेंड पे बहुत चल रहा है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि सेम गोज विद मी आल्सो, मेरे हस्बैंड भी यही बोलते हैं कि हैव लॉन्ग हेयर्स. आप मतलब मार्केट में बहुत चल रहा है आजकल ये ट्रेंड, तो आपको मेरे ख्याल से आपको तो कटाना चाहिए, क्योंकि हेयर्स का क्या है, ग्रोथ है, ये तो बढ़ते रहता है, मैं भी कटाऊंगी कभी ना कभी, मैं नेक्स्ट टाइम सोचूंगी इस बारे में, अभी तो ऐसा कोई प्लान नहीं है. ओके ओके, राइट नाउ जस्ट डू स्मूथिंग ऑफ माय हेयर. नहीं, यू आर राइट, बट आई विल थिंक ऑफ इट, इट इज नॉट अ थिंग दैट वी कैन डू राइट नाउ, बिकॉज़ मैं आपको अभी इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अभी क्या है कि ऑफर चल रहा है, अभी ज्यादा से ज्यादा कस्टमर यही कटा रहे हैं, यही हेयर कट, शॉर्ट हेयर कट कटा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आपको अभी कटाना चाहिए. ओके, इन दैट केस टेल मी नेम ऑफ 3 सेलिब्रिटीज, बॉलीवुड या हॉलीवुड, जिसने बॉयकट हेयर रखा हो. आपने बोला वो ट्रेंड चल रहा है, तो ट्रेंड कौन कौन फॉलो कर रहा है, आई वॉन्ट टू नो. एनी वन स्पोर्ट्स पर्सन, एक्ट्रेसेस, anything. Sonali Bhendre and Sonali Bhendre, she actually had cancer, so uski wajah se she had to have a boycott hair. So abhi to wo jo trend follow kar raha ho, jo matlab bimari ki wajah se nahi, jo naturally apne hair boycott rakhta ho, mujhe aise celebrities ka naam batao. Okay, anyone, sports person, actresses, models, anything. अभी दिमाग में नहीं आ रहा, इमेज नहीं बन रहा. ठीक है, कूल. ओके, सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, इन दिस एरा ऑफ मोबाइल फोन, ओके, इफ आई एम अ वर्किंग पर्सन इन कॉर्पोरेट कंपनी, सो हाउ डू यू कन्विंस मी कि आप कंपनी में अपने टेलीफोन्स यूज करना शुरू कर दो. मोबाइल फोन्स तो ठीक है, बट इफ यू वांट अ सेकेंडरी फोन, देन यूज अ टेलीफोन, आपके लिए बेटर होगा. सो आप मुझे कैसे कन्विंस करोगे टेलीफोन के लिए? टेलीफोन के लिए, गो अहेड. यस, हेलो सर, मैं एबीसी कंपनी से बात कर रही हूँ. ठीक है सर, आपको कलर्स चाहिए, मतलब कलर्स आपको फोन, किस टाइप का फोन चाहिए आपको? सी आई एम थिंकिंग कि मैं एक सेकेंडरी फोन दूँ अपने एम्प्लॉइज को, ठीक है, जो कि पोर्टेबल फोन हो, ताकि क्या हो ना कि अगर वो ऑफिस में अवेलेबल हो, कभी ना हो, बाहर गए हो, तो आई कैन कम्युनिकेट. ओके, थोड़ा टाइम ऐसा है कि वी शुड ऑलवेज यूज स्मार्टफोन्स, बिकॉज स्मार्टफोन में काफी फीचर वगैरह होते हैं, सो आई एम थिंकिंग ऑफ अ सेकेंडरी स्मार्टफोन काइंड ऑफ. या या, तो सर मैं आपको टेलीफोन प्रेफर करूंगी, इसके लिए तो बहुत सही रहेगा ये टेलीफोन. टेलीफोन लाइक, टेलीफोन में फीचर्स नहीं मिलेंगे ना मुझे स्मार्टफोन वाले, एप्लीकेशंस है, व्हाट्सएप है, कहां से मिलेगा? सर वो तो ठीक है, बट आपको मैं आपको मतलब कॉलिंग के लिए बहुत अच्छा है ये टेलीफोन. लाइक अभी आप जैसे कि कॉल पे बात करते हैं, जैसे अभी जैसे डील चल रही है, मतलब रिचार्ज, जैसे कि टेलीफोन पे अब 200 को रिचार्ज करोगे, मतलब अनलिमिटेड उसमें दिया है, अनलिमिटेड मतलब उसका चार्ज है. जैसे आप फोन पे तो मिलता है, जियो वगैरह में तो प्लान सेम ही होते हैं ऑलमोस्ट,
200 का आपको अनलिमिटेड सर, कॉल्स बट मिलते ही हैं आपको। मैं आपको पर पर्सन की बता रही हूँ, अगर आप फोन पे करेंगे तो आपको ज्यादा खर्च होगा। यहाँ पे आप दो सिर्फ 200 मतलब रिचार्ज पे आप सब मतलब इस पे सब बात कर सकते हैं, अनलिमिटेड जितना मतलब चाहो। अच्छा ओके, मतलब हाँ सारे लोग ऑफिस तो में मुझे लगता है, तो समय पूरा हाँ ऑफिस। सारे आप तो उससे कनेक्ट करके मतलब सारे फोन अपने अपने फोन से सब बात कर सकते हो, तो उसमें क्या है कि आपका पैसा भी इसमें बचेगा और सी ये आई वांट टू आपको बेनिफिट अंडरस्टैंड, मिलेगा। अगर मेरे ऑफिस में 200 लोग काम करते हैं तो अगर इफ आई डू अ रिचार्ज ऑफ 200 रुपीज तो 200 लोग बात कर लेंगे एक दूसरे से। सर आराम से, क्योंकि एक बार आपने रिचार्ज कराया 200 का मतलब उसके बाद वो अनलिमिटेड मतलब सारे इससे कनेक्ट करके सब बात कर सकते हैं इससे। और अभी अब जैसे आप फोन लोगे तो उसमें क्या होगा कि आप सब सबका अलग अलग रिचार्ज करना पड़ेगा, तो उसमें आपको ज्यादा खर्चे होंगे। तो मुझे लगता है कि आपको टेलीफोन लेना चाहिए। और ऐसा होता बट है डोंट कि यू थिंक ये वाई प्रैक्टिकल नहीं है, 200 में 200 लोग बात कर ले एक दूसरे से वायर जोड़ के? डू यू थिंक इट्स प्रैक्टिकल सॉल्यूशन? आपको लगता है कि प्रैक्टिकली पॉसिबल है ये? आई डोंट थिंक सो, सर कोई भी ऐसा कंपनी होता ऐसे है करेगी। सर, अभी ऐसा मतलब डील चल रहा है अभी ऐसा कि हम मतलब कनेक्ट एक टेलीफोन से मतलब वहां पे आप जैसे जॉब कर रहे हैं आपने बताया, तो वहां पे ऐसा मतलब कनेक्ट करके वहां पे जितने भी मतलब लाइक एम्प्लॉयज हैं तो वो सारे बात कर सकते हैं। और अभी ऐसा ऐसा भी मतलब अभी चल रहा है कि कुछ भी कोई भी इम्पोर्टेंट कॉल है तो वो टेलीफोन पे जो मैनेजर है टेलीफोन से बता सकता है कोई भी इम्पोर्टेंट कॉल एम्प्लॉयज को। तो मेरे को लगता है कि आपको ये टेलीफोन लेना चाहिए। ठीक है, कूल, गॉट योर पॉइंट। माय यस नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, सपोज आप एक स्टेशनरी शॉप में सेलर हो, ठीक है, और मैं आपकी शॉप पे आता हूँ एक पेन खरीदने के लिए। आपने मुझे बड़ा कन्विंस किया कि सर ये पेन ले, 10 रुपये का पेन है, काफी अच्छा पेन है, स्मूथ वर्किंग है, वाटर प्रूफिंग है, बहुत चीजें बोली आपने। मैं कन्विंस हो गया आपसे, मैंने पेन खरीद लिया। जैसे मैं पेन घर लेके गया, नेक्स्ट डे पेन लीक करके मेरे पॉकेट में, और पूरी इंक उसकी मेरे पॉकेट में लीक करके मेरा पूरा शर्ट खराब हो गया। नेक्स्ट डे मैं अच्छा नेक्स्ट डे आपकी शॉप पे आता हूँ और मैं आपको खूब चिल्लाता हूँ कि आपने मुझे बोला अच्छा पेन है, अच्छा पेन है, ले लो सर, मैंने ले लिया, ये क्या हुआ मेरे शर्ट को आपके पेन की वजह से? बट नाउ योर जॉब इज टू कन्विंस मी टू बाय द सेम पेन अगेन। आप मुझे क्या बोलोगे कि मैं सेम पेन दोबारा खरीद लूँ आपसे? ठीक है। हेलो सर, सॉरी हाय आपके पॉकेट में ऐसा मतलब ऐसा हुआ, मैम, आपका सी पेन सॉरी विल खराब नॉट हो वर्क बिकॉज आपने बोला अच्छा पेन है, अच्छा पेन है, ले लो। मैंने मना किया कि सर। नहीं चाहिए मुझे, आपने बोला ले सर लो। मैं अगर अच्छा नहीं होता तो सर मैं आपको बोलती भी नहीं आपको लेने के लिए, सॉरी बट तो ये ऐसा कहां से मतलब अच्छा पता हुआ? नहीं पूरा उसमें, पेन लीक कर गया, कहां से अच्छा हुआ ये? सॉरी सर मैं आपको न्यू पेन दे सकती हूँ सेम, लेकिन ऐसा शायद उसका पेन मतलब कुछ निकल उसका जो कैप है वो शायद निकल गया हो गलती से। ऐसा होता नहीं है, पेन बहुत ही आई ब्रांडेड वॉन्ट है। न्यू शर्ट, मेरा शर्ट खराब हो गया, मुझे नया शर्ट चाहिए, मुझे नया पेन नहीं चाहिए आपसे, मेरा शर्ट खराब किया है आपने। आई वॉन्ट न्यू शर्ट फॉर ओके दिस। सर, इट्स ओके श्योर सर, मैं आपको जरूर गिफ्ट करूंगी, बट वो गलती से वो पेन हुआ, आपको मैं एक न्यू पेन दे दूंगी। पेन ठीक है, शर्ट दोगे आप मेरे को या नहीं, यस और नो? श्योर सर, श्योर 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 बट मेरा शर्ट 5,000 रुपये का है, विच आई वॉज यूजिंग, सो श्योर विल सर यू बी श्योर एबल सर, टू गिव मी? हम आपको पे करेंगे उसका। अच्छा 5,000 रुपये पे करोगे, तो 10 रुपये के पेन के लिए आप 5,000 रुपये पे कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है श्योर आपको सर, उससे? क्योंकि हमारा पेन बहुत हमारे पेन की क्वालिटी बहुत अच्छी है, हम ऐसे तो आपको पेन देंगे इज नहीं ना। ओके बट 10 रुपये के पेन के लिए विल यू बी एबल टू पे मी 5,000 रुपीज? मतलब 5,000 पे करना ये लॉजिकली सही बात है? डू यू थिंक कि 10 रुपये की पेन के लिए बी वॉट एवर द रीजन, तो आप इतने, तो ऐसा तो सर नहीं है कि हाँ बहुत महंगा पेन था, 10 रुपये का सर, पेन था? हमारा यहाँ पे जो हमने मतलब हमारा जो ये शॉप है काफी मतलब अच्छा शॉप है, तो हम नहीं चाहते कि हमारे जो कस्टमर है यहाँ से चले जाएं, तो मतलब आप भी मतलब यहाँ के जो कस्टमर यहाँ से चले जाएं हम नहीं चाहते हैं, तो हम जरूर पे करेंगे आपका, आपकी प्रॉब्लम ठीक जरूर सॉल्व करेंगे सर। ठीक है, ठीक है। इन दैट नोट आई विल हैव अ नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यस सर, आप एक कॉस्मेटिक शॉप में एक सेल्स पर्सन हो, वहां पे मालिक नहीं हो आप शॉप के, सिर्फ सेल्स पर्सन हो वहां पे, ठीक है? एंड अ लेडी कम्स टू योर शॉप टू बाय समथिंग फॉर हिज फेस, फेस क्रीम और समथिंग, ठीक है? सो आपने उसको एक फेस क्रीम दिया निकाल के, एंड दैट वॉज एक्सपायर्ड, ठीक है? आपने चेक नहीं किया एक्सपायरी डेट, आपने उसको दे दिया। शी अप्लाइड द फेस क्रीम एंड नेक्स्ट डे हर फेस वॉज बर्न, मतलब बर्न मार्क्स आ गए उसके फेस पे, ठीक है? तो शी केम टू योर शॉप एंड शी वॉज शाउटिंग एट यू कि आपने क्या किया, चेक भी नहीं किया आपने, मुझे गलत दे दिया, मुझे एक मतलब एक्सपायर्ड प्रोडक्ट दे दिया मुझे,
and now mera pura face kharab ho gaya because of you, it's your fault. So she's shouting at you and she's just saying ki I'll file a case against you, main aap pe case kar dungi, aapki shop band karwa dungi, ye wo. Theek hai, so how would you handle the situation now? Kya karoge aap? Okay, I'm matlab main seller hu na, matlab sales person. Yes, yes, I'm not owner. No, sales person. Sorry. Hello ma'am, sorry, मैं माफी चाहती हूँ कि आपका ये ऐसा केस हो गया. मतलब हमने, मैंने एक्सपायरी नहीं देख, मतलब मैं एक्सपायरी नहीं देख पाई. सॉरी सर. नहीं, क्यों नहीं देखी आपने? ये आपकी फॉल्ट है ना, आपकी वजह से मेरा पूरा फेस खराब हो गया. अब नाउ आई वुड लाइक टू हैव ट्रीटमेंट फॉर दिस. मेरा फंक्शन था वो खराब हो गया आपकी वजह से. सो हु विल गो टू पे फॉर दिस? किसकी गलती है ये? हम आपका अच्छे से मतलब चेक कराएंगे कि मतलब क्यों ऐसा, किस वजह से, मतलब क्रीम की वजह से हुआ है डैमेज या और अदर, मतलब हम कराएंगे आपका. ऑब्वियसली क्रीम की वजह से हुआ है ना, कि क्रीम में, ये क्रीम मैं 5 साल से यूज कर रही हूँ, आज तक कभी कुछ नहीं हुआ. तो बट वंस आई अप्लाइड योर क्रीम, ये हो गया फेस पे. मैम मुझे लगता है कि आपके स्किन पे आपने पहले कुछ अप्लाई किया होगा शायद, इसलिए स्किन डैमेज हुआ होगा क्रीम से. मुझे तो आप बोल रहे हो कि, तो आप बोल रहे हो कि मैं झूठ बोल रही हूँ? मतलब ये एक्सपायर्ड है, उसका कोई गलती नहीं है आपको? मतलब एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो आपके एक्सपायर्ड प्रोडक्ट? मैं ब्लेम, नो मैम, मैं ब्लेम नहीं कर रही हूँ आप पे, बट मुझे लगता है कि आपने कुछ अप्लाई किया होगा, क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट. मैं बोल तो रही हूँ, आई हैवंट अप्लाइड एनीथिंग. मैं खुद तो ये बोल रही हूँ. ठीक है, आई हैवंट अप्लाइड. ओके मैम, तो सॉरी, मैं आपको मतलब अच्छे से मतलब कराऊं, हम मतलब इसका पे करेंगे आपके ट्रीटमेंट. सो आई सी, आई हैव टू ऑप्शंस फॉर यू, आई हैव टू ऑप्शंस फॉर यू. ईदर गिव मी 10 लाख रुपीस एज अ कंपनसेशन फॉर दिस, ठीक है? अदरवाइज आई विल फाइल अ केस अगेंस्ट यू एंड वी विल मीट इन द कोर्ट नाउ फॉर दिस. व्हाट डू यू वांट फ्रॉम दिस बोथ ऑप्शंस? मैम मैं आपका ट्रीटमेंट कराऊंगी, बहुत खर्च किए हैं इस पे अभी तक. तो मैंने बहुत खर्च कर दिया अभी तक, मैंने ऑलमोस्ट 20 लाख खर्च कर दिया. मैं 10 लाख ही, आई एम डिमांडिंग ओनली 10 लाख रुपीस. यू विल पे 10 लाख रुपीस, राइट? पे करेंगे, हम पे जरूर करेंगे मैम. ठीक है, टेल मी वन थिंग, कि आप सेल्स पर्सन हो, 10 लाख कहां से लाओगे? आपकी सैलरी है 15,000 रुपए, आप 10 लाख कहां से लाओगे? टेल मी वन थिंग नाउ, टेल मी, आई वांट टू नो, कि आप एज अ सेल्स पर्सन 10 लाख रुपए आप कहां से लाओगे? मैं अपने सीनियर मतलब अपने मैम से बात करूंगी इस बारे में, उसके बाद ही मैं आपको मतलब डिसीजन बताऊंगी. चलो, आपकी मैम ने मना कर दिया कि आपने कमिट क्यों किया मेरे से बिना पूछे. आपकी मैम ने ये बोला आपको कि आपने कमिट क्यों किया? मेरे से पूछा आपने कि मैं दूं कि ना दूं? आपने खुद से कमिट कर दिया उसको, आई विल नॉट गिव अ सिंगल पेनी. अब क्या करोगे? उन्होंने मना कर दिया आपको कि आई विल नॉट गिव अ सिंगल पेनी. ये आपकी जिम्मेदारी है, आपने कमिट किया है, नाउ यू हैंडल. अब क्या करोगे? कहाँ से लाओगे 10 लाख रुपए? How? मैं धीरे-धीरे पे EMI के थ्रू पे करूंगी आपको, बट मैं करूंगी, क्योंकि मेरी मतलब मेरी जवाबदारी थी, मेरी रिस्पांसिबिलिटी थी कि आपके फेस में मतलब मेरी रिस्पांसिबिलिटी थी कि आपको अच्छा प्रोडक्ट देना. शायद मैंने आपको, चलो अगर मैंने 10 लाख की बजाय, अगर मैंने 10 लाख की बजाय 1 करोड़ मांग ली होता तो क्या करते आप? फिर पे करते EMI? सॉरी मैम मैं नहीं कर सकती. बट चलो 50 लाख मांगे होते मैंने, तो 50 लाख बोले होते मैंने, तो कोशिश तो क्या होती है? या तो यस या तो नो होता है. कोशिश क्या होती है? व्हाट इज कोशिश? कोशिश कुछ नहीं होती है ना, यस या नो होता है इसमें. मैम से, या मैं अपने मैम से डिस्कस करके फिर आपको मैं बताती हूँ. मैम ने बोल दिया आपको कि वो कुछ नहीं करेगी आपके लिए? मैम ने आपको बोल दिया ये बात कि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने मेरे से नहीं पूछा था? अब क्या करोगे? धीरे धीरे पे करूंगी मैम आपका, आपके जो भी मतलब, आप पे करोगे या धीरे धीरे करके पे करूंगी मैं आपको. आपका ट्रीटमेंट अच्छे से होना चाहिए. या ठीक है, ओके, गॉट योर पॉइंट. ठीक है, नाउ वी विल हैव सम एकेडमिक क्वेश्चंस. ठीक है, पहला क्वेश्चन है मेरा, व्हाट इज न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन? न्यूटन सेकंड लॉ, P = mv.
sorry P equal to mv. P is equals to mv, are you sure? Newton's law है ये. Yeah. Okay, P क्या है, m क्या है, v क्या है? Where P equals to, P is a संवेग. Can you define the law? Law की definition भी तो कुछ होगी. Can you define the law? Sir, no idea. कितने लॉ होते हैं न्यूटन के? Can you tell me? Three. First पता है आपको? First. Yes, first. Next, sir, can I speak in Hindi? Yes, yes, please. Go ahead. सर कोई भी मतलब कोई भी वस्तु जब तक मतलब कोई भी जो वस्तु होती है वो एक स्ट्रेट होती है जब तक कि उस पे हम बाहरी जो है मतलब फोर्स ना लगाएं. चलो गॉट योर पॉइंट. ठीक है, थर्ड लॉ क्या होता है? एवरी एक्शन हैज अ ऑलवेज इक्वल एंड अपोजिट एक्शन, दिस इज नोन एज अ थर्ड लॉ. ठीक है, ठीक है, ओके. व्हाट इज आइंस्टाइन्स रिलेटिविटी थ्योरी? Einstein equals to mv square, e equals to mc square. Okay, what is e, what is m, what is c? Very easy. Energy and okay. M equals to mass and v equal to velocity. Mc square, sure? Sorry, c equals to speed of light. C equals to constant square. Light. Constant या speed of light? Yeah. नहीं, constant या speed of light? Speed of light. Speed of light. Okay, ठीक है. Okay, tell me the seven color of rainbow in sequence. What sir? Seven color of rainbow in sequence. Seven color. Violet. Indigo. Correct. Blue. And green, red, orange. Green के बाद red. Green, sir. Not confirm. Okay. Orange. Okay, ठीक है. उसके बाद last color. Sir, no idea. Okay, cool. ठीक है. Now I'll be asking you about some like general knowledge. ठीक है. Tell me how many states do we have in India and how many UTs do we have in India? State. State कितने हैं इंडिया में और UTs कितनी हैं इंडिया में? सर अभी मेरे को रिमाइंड नहीं हो रहा है, कॉन्फर्म नहीं है. स्टेट्स कंफर्म नहीं हो रहे आपको अभी? दैट इज अ थिंग जो आपको पता होनी चाहिए ना, ये तो रिमेम्बर करने की बात ही नहीं है ना. यूटीज पता है आपको? यूटी पता है? कैपिटल सिटीज पता है? कैपिटल किसका कैपिटल क्या होता है पता है? कैपिटल सिटीज. ओके, व्हाट इज द कैपिटल ऑफ बिहार? पटना. ओके, यूपी? यूपी देहरादून, सॉरी झारखंड. यूपी का झारखंड? देहरादून. झारखंड इज आल्सो स्टेट. ओके, देहरादून. या देहरादून कम्स इन उत्तराखंड. ओके, उत्तराखंड इज ऑल टुगेदर डिफरेंट स्टेट. यूपी का शायद नहीं है, नहीं याद है सर. नहीं याद है. ओके, आंध्र प्रदेश? हैदराबाद. अरुणाचल प्रदेश? अरुणाचल प्रदेश. चलो बेंगलोर, सॉरी कर्नाटका. बेंगलोर कर्नाटक की राजधानी. तमिलनाडु? चेन्नई. ओके, ठीक है. चलो ओके, नाउ माय लास्ट क्वेश्चन टू यू इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रेशियो एंड फ्रैक्शन? ओके, fraction is a divisor. It is a divided
division. It is a division. Fractionism will not ratio will not give you the exact proportion, but fraction will give you the exact proportion. Like जैसे कि जैसे कि आप फ्रैक्शन मतलब लाइक पिज्जा से फॉर एग्जांपल पिज्जा को हम डबल मतलब डिवाइड कर सकते हैं, तो वो फ्रैक्शन फ्रैक्शन में वो नहीं कर सकते. ठीक है, कूल. ओके, नाउ वी विल हैव सम बीडीए क्वेश्चंस. ठीक है, तो माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू इज कि मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं अभी एकेडमिक्स के और आप उसका आंसर नहीं दे पाए. तो बीइंग अ पेरेंट आई एम क्वेश्चनिंग यू कि हाउ कैन आई ट्रस्ट बायजूस, बिकॉज़ मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे you are not able to answer simple questions jo class 5 6 ke question honge. theek hai, to how can I trust Byju's ke teachers jo Byju's mein honge wo acche honge, acha padhate honge. I have trust issue with Byju's now. How do you handle that, sir? I am sure ki matlab mujhe nahi, matlab mujhe nahi pata matlab ye question, but main sure hu ki yahan ke jo teachers hai world ke best. mera kaam kya hai, convince karna hai, मतलब बच्चों का काउंसलिंग करना है सर यहाँ पे मेरा काम. बट मैं आपको सजेस्ट अच्छा ही करूंगी क्योंकि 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 बायजूस जो है वर्ल्ड का बेस्ट मतलब वन ऑफ द नॉट इंडिया मतलब वन ऑफ द वर्ल्ड बेस्ट एटेक कंपनी है. तो मैं आपको मैं आपको सही सजेस्ट करूंगी कि आपको आई थिंक यहाँ से पढ़ाना चाहिए बच्चों को मुझे. और Yes, go ahead. मैं उस टाइम पे मतलब I will surely learn all the necessary skills required for the company's growth. ठीक है. यहाँ पे मेरा काम. Okay. My next question to you is, suppose आपने मुझे Byju's का एक package बेचा है, ठीक है? That package is of 1 lakh rupees, ठीक है? Just hold on for a second. Just give me a second. हाँ, सो आई वॉज आस्किंग यू कि सपोज मैंने बायजूस का एक पैकेज खरीदा है आपसे जिसका जो प्राइस है वो 1 lakh rupees है, ठीक है? बट आपको मतलब मैं एज अ कस्टमर ये बोल रहा हूँ कि आई विल पे ओनली 80K, आई विल पे फुल कैश, आई डोंट वॉन्ट एनी EMIs और एनी लोन्स, ठीक है? बट आई विल ओनली पे 80K, आई वॉन्ट पे मोर देन दैट, ठीक है? तो अब इन दिस केस हाउ डू यू कन्विंस मी टू बाय द पैकेज एट 1 lakh rupees, बिकॉज एज पर द कंपनीज पॉलिसी डिस्काउंट देना पॉसिबल नहीं है 1 rupee का भी. So how can you convince me to buy the package in 1 lakh rupees? Okay. Awesome. Start करूँ? Yes, go ahead. Hello, sir. Hi. Sir, आपको मतलब see basic चीज ये है कि I know about Byju's. जी, आई नो अबाउट बायजूस, काफी अच्छा है बायजूस, आई एम इम्प्रेस्ड, बट आई विल ओनली पे 80 lakh rupees, आई वोंट बी एबल टू पे 80,000 rupees, आई वोंट पे 1 lakh rupees फॉर दिस, बिकॉज मेरा जो बजट है वो 80K का ही है. सो आई डोंट वॉन्ट एनी इंस्टॉलमेंट, एनी EMIs, एनी लोन्स, मुझे कुछ नहीं चाहिए. आई विल पे फुल इन कैश, बट आई विल ओनली पे 80K. सर, मैं आपको बता दूं कि अभी आप 80,000 का ले रहे हो, राइट? तो मैं आपको बता दूं कि आप अगर 1 lakh का लोगे तो आपको 11th 12th आफ्टर 11th 12th जो जो आगे जेईई नीट का जो एग्जाम होता है वो भी आपको अगर आप थोड़ा सा मतलब कॉस्ट ज्यादा बढ़ाकर मतलब 1-2 lakh एक सॉरी थोड़ा सा आप 1-2 एक्स्ट्रा बढ़ा करके आप अगर लेते हो तो आपको क्या है ज्यादा बेनिफिट है, ज्यादा बेनिफिट मिलेगा क्योंकि उसमें आपका बच्चा को 11th 12th की जो सारे K-12 की जो प्रोडक्ट है लाइक 11th 12th फिर आगे जो कोर्सेज होते हैं IIT JEE जो नीड्स वगैरह होता है ना तो उसमें जो है आपको वो मिलेगा आपको उसमें साथ में. तो आप क्या आपका बच्चा और अच्छा कर सकेगा तो मुझे लगता है कि अच्छा, मतलब अच्छा, अगर मतलब मैं एक कोर्स लेता हूँ आपसे बायजूस का क्लास 7th 8th और 9th के लिए तो मुझे JEE नीट फ्री मिलेगा उसमें, आप ये बोल रहे हो, राइट? सर हाँ, वो जो प्रोडक्ट किट या
उसमें आपको उसमें थोड़ा सा आप जेई नीट ज्यादा मुझे बढ़ाकर अगर ठीक दोगे तो उसमें आगे के लिए अच्छा है, मतलब 11 12 आफ्टर या तो आपको क्या इलेवन कि ट्वेल्व भी फ्री है क्या उसमें? इलेवन अभी ट्वेल्व आप फ्री प्री मिलेगा करोगे तो मुझे? ज्यादा या फ्री मिलेगा आपको। अच्छा मतलब 7 8 9 10 11 12 सब या कुछ फ्री रहेगा एंड जेई हाँ नीट भी उसमें फ्री रहेगा सारे सब कुछ या फ्री? उस या सब फ्री रहेगा उसमें। अब तो थोड़ा ओके सा मतलब आप आप अपना मुझे कॉस्ट 80,000 रुपये में आप मुझे 7 6 7 नो क्लास मुझे सर, फ्री कर दीजिए। मैं आपको वो थोड़ा सा आप अमाउंट बढ़ा करके आप अगर उसको अच्छा 1 लाख एक पे लाख लेते में हो तो अच्छा तो इसमें 1 लाख, या हाँ मेरा इतना वही कहना है आप 1 लाख रुपीज में मेरे को 7 8 9 10 11 12 6 क्लास फ्री दोगे प्लस जेई नीट भी मुझे फ्री मिलेगा इसमें राइट? या तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा अमाउंट ज्यादा करके लेना इज योर चाहिए। कंपनी डूइंग अ और बाद चैरिटी में और समथिंग? सर अभी लोगे, सर अभी लोगे आप और सर इज योर कंपनी डूइंग अ चैरिटी काइंड ऑफ थिंग कि मतलब इतने क्लास फ्री दे रही है वो 1 लाख रुपए में? बिकॉज आई हर्ड अबाउट बायजूस के बायजूस में जो फीस होती है वो ज्यादा होती है राइट? सो क्लास सेवेंथ एट्थ नाइन्थ के लिए ही आई वॉज सर पेइंग देखिए 1 लाख। अभी अभी एडमिशन मतलब बहुत अभी हो रहा है तो मुझे लगता है कि अभी टाइमिंग अच्छा है। अगर आप अभी थोड़ा सा मतलब ज्यादा चार्ज देकर के बच्चों को आप अभी लेते हो, आपके मतलब ये किट लेते हो, मतलब ये प्रोडक्ट लेते हो, तो मुझे लगता है कि अभी मतलब ज्यादा बेनिफिट होगा। क्योंकि आने वाले टाइम में ऐसा क्या होगा कि मुझे लगता है कि मतलब आने वाले टाइम में ज्यादा फीस बढ़ जाएगा, ज्यादा फीस हो जाएगा इसका, तो मुझे लगता है आप अभी लोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा दे दीजिए। ठीक है।